हेलो एवरीवन, आज आपको हम दुकान दिखाना चाहता हूँ, अपना रिपेयरिंग सेंटर। आओ दिखा। ये मेरा दुकान है, देखो मेरी दुकान का ये काउंटर। ये देखो मेरी दुकान, ये देखो मोटर रखा है, मोटर मिक्सी सामान सब देखो मेरा। यही हमारा दुकान का सामान सब है। देखो एवरीवन, ये पंखा टेबल फैन देखो, देख लीजिए। हेलो एवरीवन, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए।